बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करना कि सारे भैन भरा ठीक हो सो अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो अमान सो। मैं उस्मान आज़म तुसा तक अपना फैमिली यूट्यूब चैनल उस्मान आज़म ऑफिशियल जी माड़े दोस्तों तक इसका माशाल्लाह वैदर इंतहाई खूबसूरत किस्म बिल्कुल जनाब वाला अज ना व्लॉग बड़ा ज़बरदस्त किस्म आज जनाब व्लॉग आना और शादी ना उसी तो टोल बाजा उसी ता जनाब मेरे बहुत ही प्यारे भाई चौधरी सोहेल मोड़ा मलाल उसने जनाब दोस्तानी दोस्ती ता नाल उसी ढोलकी ता हूँ जनाब देना करना जुस्सा मोड़ा मलाल ता जनाब सा दसा देसी कश्मीरी शादी ने शुगल मेले।
हाँ जी क्या कर रहे हो? रोस्ट भी है। वाह रोस्ट भी है तो खाना ठीक है। अवाम बेने लिया तो इंशाल्लाह सारी जबरदस्त होसी जबरदस्त होसी तो खाना मजा ना आया तो पैसे वापस। मैंने क्या ही बात है। इधर उस्ताद और लगे क्या क्या बनाया उस्ताद जी? जनाब मीठे चावल चेक कराओ ना जरा कवाम की, खोलो ना जरा के। जनाब बिरयानी है, बिरयानी बड़ी है। ये क्या गोश्त?
इधर गोश्त है, वाह वाह कुरमा, वाह इधर सलाद भी तैयार होना इधर स्टीम रोस्ट है। बोतलां भी ठीक है, बंद स्टीम देना। रोस्ट ठीक है। कटफी मिठे चावल आई गए ने ए जनाब जरदा, वाह जरदा। जी वाह क्या है बात ते है। ओ ते इधर उस्ताद और सलाद शाद सेट कर ही रहे। इधर अंदर ही मारो माशा कैमरा उतना ते जनाब स्टेज शेज लगी गया बल्ले बल्ले माशाल्लाह। आ खलते हुए सारे दोस्त भाई ए डेकोरेशन माशाल्लाह टेंट सर्विस। कभी कराची तनवीर टेंट सर्विस रट्टा। हाँ जी रौला भी है और सुनाओ बेहतरीन है माशाल्लाह सेटिंग ज़बरदस्त होएगी ना ज़बरदस्त माशाल्लाह। इतना हूँ आवाम की खाना शाना खिलासो ना बस मेहमान बस पहुँचने वाले इंशाल्लाह। दुआ माशाल्लाह खाना शाना मेहमान पहुँची है पहले से दोस्ती दसी ते मेहमान वगैरह आई गए इधर तक माशाल्लाह। इधर ही बंदे बह गए इस साइड भी ते इधर चाचा ना हमारा चाचा है खाना शाना भी आई गया वाह जी वाह। इधर ही बैठे बंदे इधर ही बंदे बैठे रहे तो हम चलो असा भी थक गए खाना शाना खाने जनाब। खाना शाना स्टार्ट हो गया रोस्ट वगैरह हर चीज़ इधर बड़े चाय शरीफ शानी शानी खाना हो गया हूँ इधर भी खाना स्टार्ट हो गया। इधर ही बॉयज रोटी खाने पे इधर ही खाना खाने पे मिस्टर अहमद चाचा तफैज ज़ुबैर मिस्टर अली बाबा जनाब रोस्ट आई गए इसके सामान फ्राई चलो हम खाना शाना खाई कि उस बाद दसने दोस्ती ना शुगर